औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों आज 15 तारीख 9वां महीना 2024। तो अल्हम्दुलिल्लाह अख्तर गोट फार्म में अच्छी अच्छी बकरियां लाई है, दूध वाली, बच्चों वाली, गबन जो भी है शुरू करेंगे अल्लाह पाक का नाम लेके और प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेके शुरू करेंगे। ये मेरे नंबर है जोंग के, एक यू का एक जोंग का, ये नंबर मेरे दोनों इंशाल्लाह चालू। अगर यू का नहीं लग रहा है जोंग पे ट्राई करें, जोंग नहीं लग रही यू पे ट्राई करें। तो शुरू करते हैं, वीडियो पूरी देखा करें, अच्छी अच्छी बातें भी होंगी। जी दोस्तों, तो इंतजार की घड़ियां खत्म। तो माशाल्लाह आज मेरे पास गबन बकरी एक आई है, बहुत ही इंतहाई चड्डा बहुत बड़ा है माशाल्लाह बकरी का। इंशाल्लाह मजीद और भी कुछ दिन पड़े हुए और अबलग परेड में माशाल्लाह बकरी है। दांतों में 4 है, 6 की तरफ आने वाली है, मगर खूबसूरती आपके सामने। इंशाल्लाह रेट भी ऐसा होगा, दिल खुश हो जाएगा। आज के रेट सिर्फ और सिर्फ 50,000, सिर्फ और सिर्फ 50,000 में किसी दोस्त को चाहिए गबन बकरी माशाल्लाह मिल रही है। वो वाला सेट घुमे जरा, ये देखें चड्डा खाली देखें माशाल्लाह दोस्तों, इंशाल्लाह तबीयत खुश हो जाएगा। चड्डा खाली बकरी और वाइट आंखों में बकरी, अबलग प्रेंट में, सिर्फ और सिर्फ 50,000 में किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए भी रब्ता करें। इंशाल्लाह बकरी 2 बच्चे देवे, आपके पैसे आ गए दोस्तों। जरा उस साइड को में ये देखें दोस्तों, हल्का सा लंगड़ा रही और खुर काटे हुए उसकी वजह से, मगर कोई भी मसला, कोई जख्म वगैरह कुछ भी नहीं है दोस्तों। चला फिरा के इंशाल्लाह बिल्कुल हल्का सा जेक मार रही है क्योंकि वो हमने खुर काटे हुए। जी दोस्तों माशाल्लाह आज आई दूध की नहर माशाल्लाह। जरा आगे ले जाएं बकरी को, कान पकड़ के ये देखें, देखो ये देखें माशाल्लाह माशाल्लाह पटेरी बकरी है बिसर में माशाल्लाह, दूध का माशाल्लाह नहर है, नहर चड्डा देखें खाली माशाल्लाह, लंबे थनों में बकरी है माशाल्लाह। किसी दोस्त को चाहिए, रेट आज ऐसे होंगे दिल खुश हो जाएगा दोस्तों। इंशाल्लाह देखने वाले दीदार करें, लेने वाले बस फ़ोन करके मंगा लें, नंबर दिया हुआ स्क्रीन पे रब्ता करें। सिर्फ और सिर्फ 50,000, सिर्फ और सिर्फ 50,000 में ये बकरी आपको मिल रही है दोस्तों। इंशाल्लाह किस नर बच्चे के साथ, बच्चा थोड़े नीचे, बच्चे का पेरेंट खाली देखें माशाल्लाह। ये देखें दोस्तों, ये देखें दोस्तों, ये ज़ाती इसका अपना बच्चा है दोस्तों। पकड़ के वीडियो नहीं बना रहे हैं, देखें दोस्तों ये खुला बिल्कुल खुद बच्चा दूध पी रहा है माशाल्लाह। ये देखें दोस्तों, आगे लें कान में पकड़ के, ये देखें दोस्तों सिर्फ और सिर्फ 50,000 में बच्चे के साथ बकरी माशाल्लाह। बकरी का चड्डा खाली देखें दोस्तों, किसी दोस्त को चाहिए इसके लिए भी रब्ता करें। जी दोस्तों माशाल्लाह आज मेरे पास एक पंजाब में नागरा कलर में बकरी आई है, देखें माशाल्लाह कपली गुलाबी। ये देखें दोस्तों, ये ऊपर से जो कलर आया है नागरा का आया हुआ है और बिल्कुल तैयारी पे, तकरीबन 20 दिन का गेम है दोस्तों, बिल्कुल तैयारी पे। दांतों में 4 6 की तरफ। आज रेट भी ऐसा है दिल खुश हो जाएगा आप लोगों का। सिर्फ और सिर्फ 35,000, सिर्फ और सिर्फ 35,000 में गब्बन गारंटी वाली जो 20 दिन के अंदर बच्चे देने वाली बकरी वो आपको मिल रही है। आज के रेट इंशाल्लाह दिल खोलने वाला रेट है दोस्तों। सिर्फ और सिर्फ 35,000 में किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए भी जल्द से जल्द रब्ता करें माशाल्लाह माशाल्लाह। देखें दोस्तों 2 बच्चे आ गए दोस्तों, इंशाल्लाह आपकी बकरी 55-50 की बन जाएगी। सिर्फ और सिर्फ 35,000 में किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए भी रब्ता करें दोस्तों। ये देखें दोस्तों, जी दोस्तों तो माशाल्लाह इंतज़ार की घड़ियां ख़त्म। तो आज मेरे पास एक बकरी ऐसी आई है जिसने 2 बच्चे कल दिए, दोनों फीमेल माशाल्लाह। बच्चों का कलर खाली देखो, अल्लाह ताला ने क्या खूबसूरती बनाई है दोस्तों माशाल्लाह। बकरी भी अबलग प्रेंट में और बच्चे भी माशाल्लाह देखें खूबसूरती देखें, किसी चीज़ की अल्लाह ताला ने कमी नहीं दिया। दांतों में 6 बकरी है, मगर 20 का दांत इसका लड़ते वक्त या गिरते वक्त टूट चुका है, मगर बकरी जवान है दोस्तों। और रेट भी आज ऐसा बताऊंगा, बच्चों की कीमत है, समझो बकरी की कीमत नहीं है। इनके ज़रा कलर तो देखो कैसे बच्चों के कलर आए हुए। सिर्फ और सिर्फ 65,000, सिर्फ और सिर्फ 65,000 में बकरी आपको मिल रही है, दोनों बच्चों के साथ माशाल्लाह। गुलाब की गुल बकरी मिल रही है आपको 65,000 में, दोनों बच्चों के साथ। किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए भी जल्द से जल्द रब्ता करें। रेट एक ही होगा, किराया रक्शे का अलग से होगा दोस्तों। और पंजाब, पेशावर, स्वात, क्वाड जहाँ भी भिजवाओगे दोस्तों वहाँ की चार्ज अलग होती है। 2,000 रुपये एक जानवर का लेते हैं, चाहे छोटा हो, चाहे 1 दिन का हो, चाहे 1 साल का हो, उसका रेट अलग से 2,000 रुपये लगता है। ज़रा उस साइड बकरे को मैं तो आइए देखते हैं दोस्तों और क्या है। ज़रा दांत दिखाते बकरी के, दिखाना फ़र्ज होता है दोस्तों। ये बकरी बिल्कुल जवान है, मगर का बीच का दांत टूट गया है, मगर देखो कोने वाले दांतों से पता पड़ रहा है बकरी जवान है दोस्तों। मगर कोई मसला नहीं है, आपके बच्चों के पैसे हैं दोस्तों। ये अगर ये 2 बच्चे आपके तैयार हो गए, पैसे आपके वसूल हो गए। जी दोस्तों माशाल्लाह एक पटेरी बकरी आई है जिसके साथ 2 बच्चे, वो दोनों मादी माशाल्लाह। कलर देखें बकरी का माशाल्लाह, चड्डा देखें खाली बकरी का, ये देखें दोस्तों,
ये देखें दोस्तों, माशाल्लाह बकरी का चड्डा देखें और ताज़ी सुई है दोस्तों। दोनों बच्चे मादी हैं माशाल्लाह। आज के रेट सुनोगे तबीयत खुश हो जाएगा दोस्तों आप लोगों का। बस लेट नहीं हो जाए, फ़ोन करें और मंगा ले जल्दी फटाफट। सिर्फ और सिर्फ 50,000, सिर्फ और सिर्फ 50,000। 2 महीने के बाद बच्चों के पैसे हैं, बकरी इंशाल्लाह दोबारा लगा दे। सिर्फ और सिर्फ 50,000 में दोस्तों। किसी दोस्त को चाहिए इसके लिए भी रब्ता करें माशाल्लाह। बकरी का दाम खोलें, ये देखें दोस्तों, बिल्कुल जवान बकरी है दोस्तों। तो दोस्तों आज के रेट इंशाल्लाह बहुत अच्छे रेट हैं। और दोस्तों जिससे भी लेते हैं तसल्ली करके लें, जान पहचान करके लें। आजकल डेरा गाजी खान, डेरा इस्माइल खान में बहुत लोग फ्रॉडगिरी हो रही है। जहाँ पे लेते हो, किसी से भी लेते हो, वीडियो कॉल पर देखो, जानवर खिला पिला के लो। अगर मेरा जानवर आपको समझ में आवे, घर पे पैसे दे दो। अगर नहीं आता है, जिस रक्शे में आता है उस रक्शे का किराया दे दो। बोलता अख्तर भाई हमें चीज़ समझ में नहीं आई है, मैं आपको सिर्फ रक्शे का किराया देता हूँ, आपका जानवर दोबारा रवाना कर देता हूँ। ये देखें दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ 50,000। जी दोस्तों माशाल्लाह आज बकरी दूसरी एक मेरे पास आई है 2 बच्चों के साथ। दोनों बच्चे इसके साथ नर है। बकरी का चड्डा देखें माशाल्लाह, गोलाई वाला चड्डा है माशाल्लाह, मोटा चड्डा देखें, थन भी मोटे मोटे माशाल्लाह। ये देखें दोस्तों, ये देखें दोस्तों माशाल्लाह माशाल्लाह। दोनों बच्चे इसके साथ नर हैं दोस्तों। रेट भी ऐसा होगा कि दिल खुश हो जाएगी आप। आज 70, 75, 65 वाला कहानी नहीं है दोस्तों। आज सिर्फ और सिर्फ 55,000, सिर्फ और सिर्फ 55,000 में बकरी दोनों बच्चों के साथ, दोनों बच्चों के साथ 55,000 में बकरी का कलर देखें, अपलक प्रिंट में, दांतों में 6 है, चड्डा आपके सामने। बकरी में दूध भी इंशाल्लाह अच्छा होगा दोस्तों। वो सेट को मैं सिर्फ और सिर्फ 55,000। किसी दोस्त को चाहिए इसके लिए भी रब्ता करें। ये देखें दोस्तों, नुक्स का गारंटी है दोस्तों। 2 दिन के बाद नुक्स हो गया वापस है, मगर एक दूध का गारंटी नहीं है हम, क्योंकि मंडी से लाते हैं। ताज़ी सुई है, 1 हफ्ते के बाद भी दूध पे उतर सकती है, 2 दिन के बाद भी दूध पे उतर सकती है, उसका कोई हिसाब नहीं है। मगर ये है कि नुक्स, जख्म, चलना फिरना, आँख में ज़ख्म हो गया, नाक में कोई ज़ख्म हो गया, किसी चीज़ में ज़ख्म हो गया, फराट गिरी, वो अल्हम्दुलिल्लाह मेरे पास नहीं होगी। मगर चीज़ जो आपको दिखा रहा हूँ वही भेजूँगा, चाहे पंजाब हो, पेशावर हो, स्वात हो। मगर 2,000 रुपये किराया लगता है एक जानवर का, चाहे छोटा हो चाहे बड़ा। सिर्फ और सिर्फ 55,000। जी दोस्तों एक माशाल्लाह बकरी मेरे पास कल ब्याई है। इसने समझो माशाल्लाह 2 दांत पट है। दूसरा दिन हो गया, बच्चे दिए माशाल्लाह, दोनों नर बच्चे दिए माशाल्लाह, दोनों नर। और बकरी खुद भी अभी 2 दांत जवान पट है। ये देखें दोस्तों, बच्चे भी खूबसूरती माशाल्लाह, और बकरी बिल्कुल जवान 2 दांत। और रेट भी बिल्कुल आज ऐसा है कि दिल खुश करने वाला रेट है दोस्तों। इंशाल्लाह सिर्फ और सिर्फ 40,000, सिर्फ और सिर्फ 40,000 में 2 दांत पट और ये 2 बच्चे आपको मिल रहे हैं। खूबसूरत दांत खोले ज़रा, ये देखें दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ 2 दांत। ये चड्डा है इसका। और कल नहीं, दूसरा हो गया, दूसरा दिन हो गया, इसने बच्चे दिए माशाल्लाह। अभी बच्चों में मेल लगे हुए हैं। ये देखें दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ 40,000 में किसी दोस्त को चाहिए। रक्शे का किराया अलग से होगा। मैं 5,000 ऊपर, 8,000 ऊपर बता के आप लोगों को बोल दूँ भाई रक्शे का किराया फ्री है, वो काम मेरे पास नहीं है। जी दोस्तों माशाल्लाह एक कपली बकरी मेरे पास आई है, जिसके साथ बकरा ये नासी कामोरी नर। बच्चा छोड़े नीचे। ये देखें दोस्तों, बकरी देखें माशाल्लाह, खाली ये बच्चा देखें माशाल्लाह, और ये बकरी देखें कपली, दांतों में 6। इसका चड्डा दिखा देता हूँ, ये देखें, टांग ऊपर करके बच्चे दिखा देगा, दूध दिखाएं। ये देख रहे हैं दोस्तों, रेट भी बिल्कुल मुनासिब है दोस्तों। आज का रेट समझो ऐसे बता रहा हूँ जैसे बच्चों के रेट हैं। सिर्फ और सिर्फ 45,000, सिर्फ और सिर्फ 45,000 में बकरी बच्चे के साथ मिल रही है दोस्तों। बकरी थोड़ी कमज़ोर है मगर खुराक मांग रही है। आप बकरी के ऊपर मेहनत करें, बकरी बच्चे के ऊपर मेहनत करेगी, इंशाल्लाह आपके पैसे बच्चे से। बच्चा अलग से छोड़, इधर बच्चा ले, इधर छोड़ दो जी, आराम से पकड़े इधर। ये देखें दोस्तों माशाल्लाह, खाली बच्चा देखें दोस्तों बकरे के माशाल्लाह। बकरी का बच्चा देखें और बकरी देखें माशाल्लाह, दूध बकरी में अच्छा है। बकरी घुमा इधर, आराम से ले। ये देखें दोस्तों, तो आइए देखते हैं दोस्तों और क्या है वो भी दिखा देता हूँ। जी दोस्तों माशाल्लाह एक इंतहाई लंबी बकरी माशाल्लाह आई है मेरे पास, जिसके साथ ये 2 माशाल्लाह फीमेल बच्ची हैं माशाल्लाह, तकरीबन हफ्ते की होगी। और ये माशाल्लाह बकरी का वज़न देखें, दांतों में 6 है। किसी दोस्त को चाहिए दोस्तों, रेट एक ही होगा, कमी पेशी नहीं। सिर्फ और सिर्फ 55,000, सिर्फ और सिर्फ 55,000 में दोस्तों, कहीं भी नहीं मिलेगी इस रेट में। सिर्फ और सिर्फ 55,000 में 2 बच्चे फीमेल माशाल्लाह। बकरी का ज़रा दांत खोलें, बकरी का दांत खोलें, दांतों में दोस्तों देखें माशाल्लाह, और ताज़ी सुई है, तकरीबन 1 हफ्ते के बच्चे। किसी दोस्त को चाहिए इसके लिए भी रब्ता करें माशाल्लाह। चलें इधर, चलें आगे चलें। ये देखें दोस्तों,
सिर्फ और सिर्फ 55,000 में किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए भी रब्ता करें। इधर घूमें, बच्चे दिखा इधर चले जाएं। ये देखें दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ 55,000 में किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए भी रब्ता करें। माशाल्लाह बकरी का वज़न देखें और बच्चे देखें। सिर्फ और सिर्फ 55,000 में दोस्तों किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए भी रब्ता करें। जी दोस्तों माशाल्लाह हैदराबादी टापरी मेरे पास आई है, 2 बच्चे नर इसके साथ। माशाल्लाह खूबसूरती देखें, वो भी असल में जेन्युइन चीज़ में दोस्तों, असल बच्चे माशाल्लाह 2 देखें, अट्टे कट्टे बच्चे हैं इसके, चल फिरने वाले दोस्तों। ये देखें दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ 50,000, दांतों में 6, दोनों नर बच्चे हैं दोस्तों। बच्चे असल में बकरी इसको थोड़ी मार रही है क्योंकि बच्चे थोड़े बड़े हो गए, थन में इसको चाक मार रहे हैं, तो इसके वजह से जो ये बकरी इनको थोड़ी पकड़ के दूध पिलाना पड़ेगा आप लोगों को। सिर्फ और सिर्फ 50,000 में दोनों बच्चों के साथ। जिस तरह ये भाई ने पकड़ के पिला रहे हैं, इसी तरह आप लोगों को भी पकड़ के दूध पिलाना पड़ेगा दोस्तों, क्योंकि ये थोड़ी भूल चूल हो गई है बच्चों में। तो जो जहाँ तंग करते हैं, इसको थन में चाक मारते हैं, बच्चे थोड़े बड़े हैं, हो सकता है वो मसला हो, मगर यह कि पकड़ के पिलाना पड़ेगा आप लोगों को। सिर्फ और सिर्फ 50,000 में किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए भी रब्ता करें। जी दोस्तों, एक बर्बरी मेरे पास आई है। काफ़ी दोस्त बोलते हैं अख्तर भाई सस्ते रेट वाली चाहिए, सस्ते रेट वाली चाहिए। ये है ताज़ी लगी हुई है, मगर मेरा खाली का सौदा हुआ है, ठीक है, खाली का सौदा आपको दे रहा हूँ। ये देखें दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ 25,000, सिर्फ और सिर्फ 25,000 में आपको बर्बरी बकरी मिल रही है। ये वही बकरियाँ जो 30-35 में भी कभी कभी मिल जाती हैं, मगर सिर्फ और सिर्फ 25,000 में किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए भी रब्ता करें। ये देखें दोस्तों, अच्छा थन इसके थोड़े नरम आदि हैं, ये जब तैयारी पे आ जाएगी तो ये बराबर हो जाएंगे, मगर मेरा खाली का सौदा है दोस्तों, सिर्फ और सिर्फ 25,000। जी दोस्तों माशाल्लाह 2024 की कुर्बानी के लिए खस्सी बकरे, तीनों मुंडे बकरे खस्सी माशाल्लाह, और रेट भी सुनोगे तबीयत खुश हो जाएगी आप लोगों की। सिर्फ और सिर्फ 18,000 में, सिर्फ और सिर्फ 18,000 में खस्सी बकरे, सिर्फ और सिर्फ। अच्छा ये 2 दांत हो गया है दोस्तों, परला वाला 2 दांत है, औरला वाला खीर है। ये समझो 18,000 में किसी दोस्त को चाहिए, जल्द से जल्द रब्ता करें। अगर ये किसी को अपने बच्चे के हकीके के लिए चाहिए तो ये सामने वाला ये 2 दांत हो गया, ये वाला जो जा रहा है ये 2 दांत हो गया ये वाला, और ये 2024 में 2 दांत हो जाएंगे। सिर्फ और सिर्फ 18,000 में किसी दोस्त को चाहिए, इनके लिए भी रब्ता करें। जी दोस्तों, एक ये बच्चा मेरे पास आया है, देखे काला पूरा बिगर सिंह वाला, इसके पीछे के बाल ऐसे लग रहे हैं दुम्बे के। देखें दोस्तों, ये ऐसे लग रहे हैं दुम्बे के बाल हैं, तो ये सिर्फ और सिर्फ 15,000 में किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए रब्ता करें दोस्तों। सिर्फ और सिर्फ 15,000 में। जो चलें इधर भगाएं, ये देखें दोस्तों, दुम्बे के बालों वाला बकरा मेरे पास आया, किसी को चाहिए, सिर्फ और सिर्फ 15,000 में दोस्तों। जी दोस्तों, एक मुंडी बकरी मेरे पास आई है, बिल्कुल तैयारी पे, तकरीबन 1.5 महीना निकालेगी, इतनी तैयारी पे भी नहीं है, तकरीबन 1.5 महीना निकालेगी, मगर कंफर्म गब्बन का गारंटी है इंशाल्लाह। 1.25 महीने 1.5 महीने के अंदर बच्चा नहीं दिया उसका गारंटी मेरा है दोस्तों। और दांतों में 6 है, मगर बकरी 1 महीना, अच्छे बंदा जो है समझदार बंदा है उसके पास होना चाहिए, इंशाल्लाह इसका हुलिया चेंज हो जाएगा। ये देखें, सिर्फ और सिर्फ 35,000, सिर्फ और सिर्फ 35,000 में दोस्तों ये बकरी आपको मिल रहा है, गब्बन वो भी गारंटी वाला चीज़ आपको मिल रहा है, सिर्फ और सिर्फ 35,000 में। किसी दोस्त को चाहिए, इसके लिए भी रब्ता करें। जी दोस्तों, ये तीनों फीमेल आई है मेरे पास, तीनों फीमेल, किसी दोस्त को चाहिए फीमेल के। काफ़ी दोस्त बोलते हैं फीमेल लाओ हल्के रेट वाली, सिर्फ और सिर्फ 18,000 में, 18,000 में किसी दोस्त को चाहिए, इनके लिए भी रब्ता करें दोस्तों। फीमेल है माशाल्लाह, ये है कि थोड़ी खुराक मांग रही है, मगर बहुत प्यारी पठें, ये तो माशाल्लाह बिल्कुल हिरन कलर में, किसी दोस्त को चाहिए, सिर्फ और सिर्फ 18,000 में। जाने दे इधर। तो दोस्तों वीडियो का एंड हो गया, दुआ में याद रखना, अल्लाह पाक खुश रखे, आबाद रखे, मदीने वाला सरकार आप पर राज़ी है, राज़ी रहे। और मेरे तरफ से 12 रबी अव्वल सबको मुबारक हो, मदीने वाले का पैदाइश का दिन सबको मुबारक, ऐसा ईद का दिन कभी कभी नसीब जो हयात है उनको नसीब होता है, उनके लिए समझो यह खुशी का मौका आता है। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक खुश रखे, आबाद रखे आप लोगों को सदा, और अल्लाह पाक आपका साया आपके बच्चों पर रखे, और बच्चों का साया ज़िंदगी भर आपके ऊपर रखे, और अल्लाह के हुक्म से मेला शरीफ झूम झूम के बनाओ मदीने वाला सरकार को। इंशाअल्लाह अल्लाह का हुक्म सबका खैर करे, और इंशाअल्लाह मेलाद के बाद अल्लाह पाक हर किसी की बुराई, चाहे हिंदू हो चाहे मुसलमान हो, जो भी हैं, जो दीन से फिरे हुए हिंदू लोग भी तो बगल हैं तो इंसान हैं, अल्लाह पाक उनका भी खैर करे, सबके लिए दुआ करें।